दोस्तों अभी रात्रि का 8 बनने जा रहा है। अभी जा रहे हैं हम लोग चिकन लाने के लिए। अभी हम हैं और अनमोल भी आए साथ में। आज चिकन चावल बनेगा, आपको दिखाएंगे। अभी जा रहे हैं चिकन लाने के लिए। चलिए आप लोग ब्लॉग पे कंटिन्यू बने रहिए। ये देखिए अनमोल भी आया है इधर। अभी हम लोग रूम से निकल रहे हैं, चिकन लाने के लिए जा रहे हैं। इधर देखिए हमारा लॉज है ऊपर पे। देखिए ये गाड़ी निकाल रहे हैं अनमोल भैया। अभी जा रहे हैं हम लोग मार्केट मुर्गा लाने के लिए। आप लोग ब्लॉग पे बने रहिए। अभी इधर से गाड़ी निकलेगा और इधर हम लोग निकलेंगे। अभी हम लोग निकल पड़ते हैं मुर्गा लाने के लिए। गाड़ी निकल दिया उसके बाद निकल पड़ते हैं मुर्गा लाने के लिए। हम अनमोल जी आए। ये खड़िया बस्ती का है। अभी सीधे हम लोग पचकोड़ी चौक पे निकलेंगे। इधर देखिए अब इधर निकल गए हैं, काली मंदिर की तरफ जा रहे हैं। अभी हम लोग काली मंदिर पहुंच चुके हैं। देख लो हाथों छोड़ दिया। अभी देखिए अनमोल भैया बोल रहे हैं हाथ छोड़ देते हैं गाड़ी का। अभी चलिए आपको काली मंदिर दिखाते हैं यहीं से, बट अंदर नहीं जाएंगे, अभी यहीं से दिखा देते हैं। ये हुआ है स्मार्ट बाजार। अभी हम लोग निकल पड़ते हैं मुर्गा लाने के लिए। देखिए ये देखिए माँ काली का मंदिर है। ये माँ काली का मंदिर। और हम लोग जा रहे हैं मुर्गा लाने के लिए मार्केट। अभी देखिए हम लोग चांदनी चौक पहुंच चुके हैं। अनमोल भैया कहाँ जा रहे हैं हम लोग? मुर्गा लेने। मुर्गा लेने। अभी ये चांदनी चौक है मेन मार्केट। हम लोग चिकन लेके तो आ गए रूम में। अब खाना बनाने के लिए जा रहे हैं। अच्छा खाना उधर चावल बन के रूम में रेडी है अनमोल भैया वाला रूम में। अभी देखिए हम लोग चिकन कितना लाया चिकन अनमोल भैया? हाफ के जी है। हाफ के जी चिकन है। कितना आदमी है हम लोग? 2 आदमी है। अभी देखिए इधर प्याज भी काट के हम लोग रेडी कर दिए हैं। और इधर मसाला लहसुन प्याज लहसुन है और क्या है इसमें? मिर्च है, लहसुन है, खड़ा मसाला है। उसमें मतलब पीसे हैं वहाँ जाके। और अभी जा रहे हैं हम लोग इधर चढ़ाने के लिए। प्याज चला गया है। कौन स्टाइल पे बना रहे हैं मुर्गा आज बताइए तो? हंडी स्टाइल। हंडी स्टाइल पे। अभी देखिए इधर मुर्गा पे जो है ना मसाला वसाला चला गया है। अब इधर प्याज को थोड़ा लाल करेंगे, उसके बाद चिकन को डालेंगे। तेल अभी तेल दीजिएगा ना, उसके बाद लाल होगा ना। अभी देखिए अभी इसको मिक्सिंग कर रहा है, मिला रहा है, रोस्ट कर रहे हैं हम लोग। रात्रि का 10 बजने जा रहा है। अभी हम लोग खाना बन के रेडी कर दिए हैं। अभी जा रहे हैं हम लोग खाना खाने के लिए। इधर देखिए अनमोल भी आया सलाद का तैयारी कर रहा है। ये प्याज कट गया है, साथ में खीरा कट रहा है। अनमोल ये बताइए खाना खाया जाए क्या? हाँ पहले सलाद काटने दो। अभी देखिए इधर चावल है और इधर चिकन को आपको दिखा देते हैं। चिकन कैसा है, चिकन कैसा बना है ये देखिए। इसमें जो है ना ग्रेवी नहीं दिए हैं, बिना ग्रेवी का हम लोग रखते हैं। 2 आदमी है ना इसीलिए। अभी जा रहे हैं हम लोग खाना खाने के लिए। आपको टेस्ट बताते हैं अभी आपको। देखिए हम लोग खाना खाने के लिए जा रहे हैं। चिकन चावल स्वादिष्ट करके बताइए अनमोल भैया। कैसा रहा? अभी हम खाने के लिए जा रहे हैं।